Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल टेक्निकल। मैं चलिए शुरू करते हैं। इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताऊंगा व्हाट्सएप की कॉल रिंगटोन कैसे चेंज करें। तो इसके लिए आपको व्हाट्सएप एप्लीकेशन को ओपन करना है और यहाँ राइट साइड में ऊपर की तरफ 3 डॉट्स पर टैप करेंगे तो आपको लास्ट में सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाएगा, जिस पर जाने के बाद आपको नोटिफिकेशंस वाले ऑप्शन भी क्लिक करना है और यहाँ नीचे की तरफ स्वाइप करेंगे तो आपको कॉल वाले सेक्शन में रिंगटोन का ऑप्शन मिल जाएगा। इस पर टैप करने के बाद आपको कस्टम रिंगटोन को सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिल जाता है। तो आप लोगों को दिखाने के लिए मैं अपने फाइल मैनेजर से एक रिंगटोन को सेलेक्ट करके दिखा देता हूँ और जैसा ही आप नीचे की तरफ ओके वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो आपके व्हाट्सएप कॉल की रिंगटोन चेंज हो जाएगी। तो इसी तरह आप इसको ईजीली चेंज कर सकते हैं। अगर आप व्हाट्सएप के और भी टिप्स एंड ट्रिक्स की वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में आपको व्हाट्सएप टिप्स एंड ट्रिक्स का ऑप्शन मिल जाएगा, जहां से मेरे दूसरे वाले वीडियोस भी देख सकते हैं, जहां पर आपको व्हाट्सएप के तकरीबन टिप्स एंड ट्रिक्स के वीडियोस मिल जाएंगे।